दोस्तों, कैसे हो आप सब? सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में हकीम रंगरेज में। तो दोस्तों, आप सभी का दिल से शुक्रिया जिन्होंने मेरी वीडियो को देखा और लाइक किया और कमेंट किया। दोस्तों, जो मेरी वीडियो को देखते हैं प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बताइए कि दवाई आपको कैसी लगी और कितना आराम पड़ा। दोस्तों, मैं आपके सामने एक आयुर्वेदिक औषधि लाया हूँ जिसको काला बस्सा बोलते हैं। उसकी डाली है पेड़ की, छोटा सा पौधा होता है, ठीक है। उसकी एक हम टहनी उतार के ले आए हैं ताकि आपको ज़्यादा ढूंढने में मशक्क़त ना करनी पड़े। दोस्तों, ये काला बस्सा जो है इसकी पहचान कैसे होती है? देखिए, इसके पत्तों के पीछे है ना कांटे होते हैं, देखिए आप देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसकी कैसे हमको दवाई बनानी है और कैसे उसका उपचार करना है, जिन लोगों को खांसी, नज़ला, जुकाम और सांस की प्रॉब्लम रहती है ना, उनके लिए बहुत ही अच्छी और फ़ायदेमंद चीज़ है, आयुर्वेदिक औषधि है। और दोस्तों, इसका ज़्यादातर जो है खांसी, नज़ला, जुकाम में भी उपयोग किया जाता है। और लोग कैसे उपयोग करते हैं इसका तो मुझे पता नहीं, मगर जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैंने काफ़ी लोगों को दवाई इसकी ऐसे बना के दी है। तो दोस्तों, इसका जो क्या होता है रिज़ल्ट निकलता है और 100 के 100% निकलता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इस पेड़ को है ना वॉश अच्छे से कर लेंगे। धीरे धीरे से इसको हमें ना अच्छे से पानी लगा लेंगे, इसके पत्ते उतार लेंगे ताकि कांटे वगैरह इनको ना चुभें। तो दोस्तों, क्या करना है, अब आपको जैसे आपने वॉश कर लिया, इसको देख रहे हैं यहाँ पत्ते बिल्कुल साफ़ हो गए अच्छे से, ठीक है। तो हम अब क्या करेंगे, इसके पत्तों को उतार लेंगे, या फिर आप इसको पत्ते उतार के भी इसकी मतलब कि सफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे आप इनके सारे पत्ते से उतार के, ठीक है, और इसकी जो है ना ये कांटे को निकाल देंगे। और जो इसकी टहनियाँ हैं ना, ये आपको दिख रही हैं, ये टहनियों को बारीक बारीक काट लेंगे और काट के उनको कूट के अच्छे से, ठीक है, उनका मतलब कि इतना बारीक कर लेंगे जो वे मतलब कि हम कोई आपको तो ताकि आपको कोई परेशानी ना आए और आप इसको अच्छे से मतलब कि दवाई के अंदर मिक्स करते हैं। और कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसकी टहनी को ही मतलब कि यूज़ करें, पत्ते भी आप इसके यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। पत्ते भी आप इसके मतलब कि अच्छे से आपको क्या करना है, इन पत्तों को अपने गैस के फ्लेम पर एक तवा रखना है, फिर उसको है ना तवे के ऊपर इसको रखना है और पत्तों को धीरे धीरे हल्के हल्के इस तरह रफ़ और इधर इधर करने हैं, ठीक है ना। इधर उधर करते रहेंगे, जैसे आप चलाते हैं उसको किसी चीज़ से, बर्तन लेके इसको चलाएंगे इधर के उधर, तो ये पत्ते काले हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। जब ये पत्ते काले हो जाएंगे तो इनका रंग जो है ना आपको दिखा दूँ मैंने बिल्कुल आपके लिए तैयार रखा है ताकि ज़्यादा आपको है ना दिक्कत ना उठानी पड़े। तो ये आपके सामने मैंने पत्ते रखे हैं जो मैंने फ्राई कर रखे हैं। इनको ऐसे बारीक बारीक करना है आपको, देखो आपको इनको बारीक करना है ऐसे करके। आपको इनको अच्छे से इनका पाउडर बना लेना है, ठीक है दोस्तों। तो देख रहे हैं इनका बिल्कुल पाउडर मैंने बना दिया है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, मैंने इसको बिल्कुल बारीक कर लिया है, बहुत ही बारीक कर लिया है, ठीक है। आप इसको छान भी सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। सबसे बढ़िया बात है कि आप इसको छान लें। इसको छान लेंगे तो आपको ये दरदरा नहीं लगेगा और भी बारीक हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको इसको एक चीनी का बर्तन लेना है, चीनी के बर्तन में इसको डालना है। ये जब जलेगा ना तो इसमें से महक आएगी, सूंधी सूंधी महक आएगी दोस्तों। ये एक जो है आपको ऐसी चीज़ बना के दिखाऊँ, देख सकते हैं आप, बन रही है आपके सामने। फिर आपने शहद मिलाना है इसमें, कम से कम इतना शहद आप इसमें डाल दीजिएगा। अब इसको क्या करना है, आपको धीरे धीरे शहद में आपको इसको दवाई को तैयार करना है। तो हमारी दवाई बनके हो गई तैयार। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा और ही आसान तरीका है खांसी और नज़ला जुकाम को दूर करने के लिए, ठीक है। इसकी आधा चम्मच आपको लेकर और ऊपर से गुनगुना पानी पीना है। अगर आप इसको ऊपर पानी ना पिए तब भी कोई परेशानी नहीं। जब आप रात को सोएं तो इसको आपको क्या करना है, इस दवाई का आपको क्या करना है, आपको इतनी मात्रा में इस दवाई को लेना है
और दवाई के ऊपर कुछ भी ना खाएं, कुछ भी ना पिएं, ठीक है ना। तो सो जाना है तब भी। तो ये दवाई जो है आपकी 10-15 दिन आपको खानी है कंटिन्यू। तो इंशाल्लाह आपका जो जैसे भी खांसी जुकाम होगा तब दूर हो जाएगा। किसी किसी को सांस की प्रॉब्लम रहती है दोस्तों, उसकी सांस की प्रॉब्लम में भी ये बहुत ही गुणकारी और अच्छी औषधि है। शहद ही लें, इसमें और कोई चीज़ ना मिलाएं, वरना दवाई आपकी नहीं बनेगी बिना शहद के, ठीक है। पत्ते थोड़े कड़वे होते हैं, इसलिए मैंने इसमें शहद का उपयोग किया है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो, ज़रूर कमेंट करें, ठीक है दोस्तों। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। और आप सभी के परिवार में सब स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, ठीक रहें, मेरी दिल से दुआ है, ठीक है दोस्तों। आप मेरे लिए थोड़ा सपोर्ट करें मुझे, और मेरे यूट्यूब चैनल को ग्रोथ करने में मेरी मदद करें। बहुत बहुत आपका शुक्रिया और धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।